जय श्री राधे कृष्ण। मेरे गोविंद की छवि को जब भी स्मरण करेंगे तो उनकी त्रिभंगी छवि अवश्य ध्यान में आएगी, जिसमें वे बांसुरी बजाते हुए नजर आएंगे। एक बार गोपियों ने बांसुरी से अर्थात वंशी से पूछा कि एरी, तूने ऐसे कौन से कर्म किए हैं कि श्री कृष्ण सदैव तुझे अपने अधरों पर धारण किए रहते हैं। उत्तर में वंशी ने कहा, मैं तो एक बांस के घनघोर जंगल में निवास करती, बांस के झुंडों के बीच हर पल हर क्षण कृष्ण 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 जपती थी। ना जाने एक दिन श्री कृष्ण वहां किस प्रकार आ गए, मुझे मेरे परिवार से अलग कर दिया, अलग करके मुझे काटा छांटा, पर फिर भी मैं कृष्ण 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 जपती रही। कृष्ण ने मुझे ऊपर से छील डाला, मैं फिर भी यही जाप करती रही, कृष्ण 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 कृष्ण। कृष्ण ने मुझे अंदर से खोखला कर दिया, मैं फिर भी जपती रही, कृष्ण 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 कृष्ण। मुझ में ना जाने कितने सुराख कर दिए, मैं फिर भी यही भजती रही, कृष्ण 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 कृष्ण। अंत में श्री कृष्ण हार गए। वह कहने लगे, वंशी तुम जीती और मैं हार गया, और आज से फलस्वरूप मैं तुम्हें सदैव अपने अधरों पर धारण करे रखूंगा। वंशी कृष्ण के अधरों पर सदैव विराजमान रहती है। इसके तीन और कारण हैं। पहला कारण कि बांसुरी में अर्थात वंशी में कोई गांठ नहीं होती, अर्थात हमें अपने मन में कभी भी किसी प्रकार की गांठ अर्थात किसी के भी प्रति द्वेष नहीं रखना चाहिए। दूसरा, बांसुरी कभी स्वयं नहीं बजती, उसे बजाना पड़ता है, अर्थात बहुत कम बोलना चाहिए, जितनी आवश्यकता हो उतना ही बोलें। क्या पता जाने अनजाने हम ऐसा क्या कह दें कि किसी का दिल दुख जाए, इसलिए बहुत कम बोलो, सोच समझ कर बोलो। तीसरा, वंशी जब भी बजती है मधुर ही बजती है, अर्थात जब भी बोलो मीठा ही बोलो, मधुर ही बोलो। जब ये तीनों गुण हमारे अंदर आ जाएंगे तो हमें भी कृष्ण वंशी स्वरूप धारण कर लेंगे। वंशी ने गोपियों से एक और बात कही कि तुम चाहती हो कि कृष्ण को तुम अपने हिसाब से चलाओ, अपनी मर्जी से चलाओ, परंतु मैं तो सदैव कृष्ण की मर्जी से ही बजती हूँ, इसलिए उन्होंने मुझे अपने अधरों पर धारण किया हुआ है। कितना मधुर वचन है वंशी का, कितना मधुर भाव है उस वंशी का। जय श्री राधे कृष्ण।